हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए, नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन दबाइए। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल कबूतरबाजी औरंगाबाद। और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट सलमान अहमद। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इस वक्त जो मौसम चल रहा है उसमें अक्सर कबूतरों को जो है बीमारी आती है, जैसे कि सर्दी हो जाना, नज़ला ज़ुकाम होना और मुंह में छाले आना, हरी बीट करना या पानी वाली बीटें होना। तो इस मौसम में सबसे ज़्यादा बीमारियां कबूतरों में आती है। इसकी बहुत सारी वजूहत है। वजह तो कोई भी हो सकती है। सफाई का ना होना, दाना खाते टाइम कबूतर के ऊपर ध्यान ना देना, या आपके बिज़ी शेड्यूल में कबूतरों के लिए टाइम ना निकल पाना, उस वजह से ही ये बीमारियां जो है बढ़ जाती है। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये मेरा कबूतर है घर का, जोड़े वाला, ठीक है। इसको जो है ज़ुकाम हो गया है और मैं देखा इसको परसों था कि ये बीमार हो रहा है, पर मैं सोचा कि शाम को जब घर लौटूंगा तब मैं इसको दवाई दूंगा। और उसके बाद फिर मुझे दूसरा दिन निकल गया। दूसरे दिन फिर मैं सोचा कि शाम को आकर दूंगा, फिर मैं भूल गया। अब आज जो इसकी कंडीशन है वो आप देख लीजिए कि किस कंडीशन में है। ये आवाज़ सुनिए इसकी सांस की। ये इसकी कंडीशन है भाई अभी फ़िलहाल। तो इसको, इसके गले में छाले भी पड़ गए हैं और ज़ुकाम भी है, नज़ला भी है, और इस तरीके से ये पानी वाली बीटें भी कर रहा है। देख सकते हैं आप, ये पानी वाली बीटें इसने की है अभी। ये देखिए, ये रही है। तो यानी कि इसको सर्दी ज़ुकाम की वजह से डायरिया भी हो गया है और सांस लेने में भी दिक्कत है। ओवरऑल इसकी कंडीशन ख़राब होती जा रही है। तो अब इस कंडीशन में हम क्या करें? तो भाई, दो अलग अलग कंडीशंस है और दो अलग अलग मेडिसिन है। तो सबसे पहले हम इसके जो डाइजेशन है उसको हम ठीक करेंगे आज ही से। तो उसके लिए जो मैं इस्तेमाल करूँगा वो मेडिसिन की मैं फ़ोटो लगा दूँगा, क्योंकि वो फ़िलहाल मेरे पास अवेलेबल नहीं है। यहीं पर डिस्प्ले के ऊपर उसकी फ़ोटो आ जाएगी, जिससे 3 सिरप है। उन तीनों सिरप की जो है मैं यहाँ पे फ़ोटो लगा दूँगा, जिससे कि आप अपने कबूतरों का एक ही दिन में डायरिया ख़त्म कर दोगे। और एक आता है येलो कलर का पैकेट में, उसका नाम भूल रहा हूँ, वो भी मैं अभी वीडियो में बता दूँगा लास्ट में। फ़िलहाल जो इसको सर्दी ज़ुकाम वगैरह हुआ है उसके लिए मुझे ऑल इन वन मेडिसिन चाहिए थी जो सारी चीज़ों को ठीक करे। तो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ मेडिसिन, ये देखिए। ये है पैरासीटामोल। ये आमतौर से बच्चों को दी जाती है। सीनारेस्ट ये कफ सिरप भी है और बहुत सी मतलब इन्फेक्शन बैक्टीरिया वगैरह को भी ये ख़त्म करेगा, बुखार को भी कम करेगा उसके। पैरासीटामोल है। फेनिरामाइन हाइड्रोक्लोराइड जो एविल गोली होती है, एंटी इन्फेक्शन। उसके बाद में क्लोरोफेनिरामाइन एंड मिलेट, ये भी जो है एंटी बैक्टीरियल है। तो इसमें जो है इंशाल्लाह ये कबूतर को मैं 2 दिन बाद भी इसकी वीडियो डालूंगा कि मैंने इसको रिकवर किया या नहीं किया। अभी मैंने इसका फेस वॉश किया है और अभी मैं उसको ये इस ड्रॉपर से 1 बूंद दवा दूंगा सुबह शाम। इसको मैंने अलग कर लिया हूँ, अपने रूम में ले आया हूँ। इससे जो है मैं सुबह शाम सिर्फ 1 बूंद दूंगा। अगर आपके कबूतरों में भी यही प्रॉब्लम आती है तो यही सीनारेस्ट कहीं पर भी मिल जाती है, आमसी, ये आपने लाना है और देना है सेम प्रॉब्लम पे। और अगर ये कफ वगैरह सब कुछ बंद हो जाए और फिर भी उसको जो है ज़ुकाम वगैरह तकलीफ़ बनी रहे, तो उसके लिए ओफ्लॉक्सिन बोलकर टैबलेट या सिरप आती है, ये रही। ये आप लास्ट में दे सकते हैं, या इससे थोड़ी सी कम कंडीशन हो कबूतर की, इतनी ख़राब ना हो, तो आप शुरुआत में ही ये दे दीजिए। तो इसी से आपका कबूतर ठीक हो जाएगा। तो मैं भी उसको दवाई देता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि जो डायरिया में यूज़ होता है वो क्या चीज़ है। ठीक है भाई। तो भाइयों, मैंने इसको इस ड्रॉपर से इस तरीके से ये इतनी दवाई दी है, आप देख सकते हैं।
बिल्कुल इतनी, ये 2-3 बूंद होंगी, पर मैंने इसमें से उसको सिर्फ 1 बूंद दी है, इस तरीके से बस। ये आप देख सकते हैं, 1 ड्रॉप, ये 1 ड्रॉप, ऐसे 1 ही ड्रॉप देना है आपको, इससे ज़्यादा आपने देना नहीं है। सुबह दोपहर शाम, कंडीशन ज़्यादा ख़राब होने पर, क्योंकि फ़िलहाल तो मेरे कबूतर की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, और ये ठीक हो जाएगा तब इसकी शॉर्ट वीडियो भी डाल दूँगा, आप वो भी देख लेना। अभी मैं आपको पैकेट बताता हूँ जो डायरिया में यूज़ होता है, और उन 3 मेडिसिन सिरप जो है, या टॉनिक कह लो, तो उनकी भी जो है मैं फ़ोटो लगवा दूँगा, वो भी आप देख लेना। तो भाइयों, ये वो है पाउडर जो हम डायरिया में देते हैं। पहले टेट्रासाइक्लिन की कैप्सूल्स हमको यहाँ पर इजीली अवेलेबल थी, अभी फ़िलहाल टेट्रासाइक्लिन की कैप्सूल्स मिल नहीं रही है, तो टेट्रासाइक्लिन में हम ये यूज़ करते हैं। तो डायरिया तो आपका इससे कंट्रोल हो जाएगा, मगर इससे भी सुपर फास्ट जो 3 सिरप है, टॉनिक है, उनकी भी फ़ोटो मैं लगवा दूँगा बीच में वीडियो में, जहाँ मैंने फ़र्स्ट टाइम उनके बारे में कहा है, या फिर उसकी वीडियो मैं अलग से बनवा दूँगा, ठीक है, शॉर्ट्स में एक वीडियो बनवा दूँगा। तो मिलते हैं भाइयों अगली वीडियो में। तब तक के लिए आपके दोस्त के लिए दुआ करें कि भाई टाइम निकल जाए और आपके लिए वीडियो रेगुलर बनाता रहूं। तब तक के लिए जय हिंद।